Welcome to the class. Today our topic is the meaning and nature of the education, which is the very first topic in the foundations of education. Education जो है it's a growing subject of public discussion. People differ in their concepts of education, and it has been a challenge for the educationists, or we can say thinkers or philosophers, to give a generally universally acceptable definition of education. Education को हम लेते हैं it's as that of the hallmark for a person to live in a society. ठीक है, जैसे सोने पे hallmark होता है वैसे education एक इंसान पे hallmark होता है society में रहने के लिए. Education हमारी lives में basic और integral part होता है. ये इतना पुराना है as it's as old as that of the human race. जब से आदम है तब से एजुकेशन है. ठीक है, जब से आदम बना है तब से हम सीखते जा रहे हैं. ठीक है, इट्स ड्यू टू एजुकेशन कि हम एक इंसान को मोल्ड कर सकते हैं फॉर टू लिव इन अ सोसाइटी, एंड हम एक इंसान को ट्रांसफॉर्म करते हैं इनटू अ कल्चर एंड टू बी अ गुड सोशल बीइंग. एजुकेशन में दो डिफरेंट फील्ड्स हम कहते हैं. एक को हम नॉलेज कहते हैं, एजुकेशन इज अ फील्ड ऑफ नॉलेज, और दूसरे को हम कहते हैं एजुकेशन इज एन एरिया ऑफ ऑपरेशन, और हम कह सकते हैं प्रैक्टिस. एज अ फील्ड ऑफ नॉलेज जो है एजुकेशन डील करता है विद नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट्स और आइडियाज, और वी कैन से प्रिंसिपल्स और थॉट्स जो एजुकेटिव नेचर में हो. ठीक है, दूसरे साइड से हम बोलते हैं इट्स एन ऑपरेशन, और हम बोलते हैं इट्स अ फील्ड ऑफ प्रैक्टिस, जिसमें ये डाइवर्स इन्वायरमेंट्स में होता है, जैसे फॉर्मल, इनफॉर्मल में या नॉन फॉर्मल में. ठीक है, ये जो एजुकेशन ये ऑपरेट होता है वॉइड सिचुएशंस में, जैसे हम कहते हैं माइक्रो लेवल पे भी होता है और माइक्रो लेवल पे भी होता है, छोटे छोटे लेवल पे भी और बड़े लेवल पे भी. एजुकेशन को हम एक मेटाफर यूज करते हैं डायमंड. ठीक है, अगर हम डायमंड को किसी भी तरह मोड़ेंगे तो वो उसका कलर जो है वो डिफरेंट आता है हर एक एंगल से. इसी लिए हम कहते हैं कि एजुकेशन जो है इट्स लाइक द डायमंड, और ये अपीयर होता है डिफरेंट कलर्स फ्रॉम व्हेन वी सी इट फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स. ठीक है, एजुकेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा कि ये एजुकेशन वर्ड जो है इसका रूट कहाँ से है, ये कहाँ से उभरा है. ये उभरा है लैटिन वर्ड से. वो क्या क्या वर्ड है, एजुकेयर और एजुसेयर. ठीक है, एजुकेयर जो है इसका मतलब है टू ब्रिंग अप, और एजुसेयर जो लैटिन वर्ड है इसको हम कहते हैं टू ब्रिंग फोर्थ. इसीलिए हम कहते हैं एजुकेशन इज टू ब्रिंग अप और टू ब्रिंग फोर्थ. दिस मीन्स जो एक ऑर्गेनाइज्ड क्वेश्चन ऑफ नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग या पोटेंशियलिटीज ऑफ ए चाइल्ड हो, ताकि हम उसमें वो बाहर ला सके जो उसमें पहले से ही है. एजुकेशन जो है ये खाली नियर एक्विजिशन ऑफ नॉलेज नहीं है, खाली गेनिंग ऑफ नॉलेज नहीं है. तो एजुकेशन है इसका मतलब है to develop the good habits, good attitude and skills. वो skills हमें बच्चे को सिखाने हैं जो उसको help करे to lead a worthy life in the society. मैंने पहले भी कहा it's very difficult to define the education universally. हम कहते हैं philosophers, thinkers, since the period of the Socrates till Dewey और गांधी, कोई भी ऐसी definition नहीं आई है जिसको हम universally accept कर सके regarding the education. Education जो है इसको wide universal application है, इसीलिए हम इसको एक single interpretation नहीं दे सकते हैं. यहाँ पे हम कुछ educationists की definition में है वो हम बाहर लाएंगे. दैट इज द एजुकेशन अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम. एक और डेफिनेशन हम लेंगे जॉन डीवे की. जॉन डीवे ने बोला है एजुकेशन क्या है, इट्स द डेवलपमेंट ऑफ ऑल दोज कैपेबिलिटीज. कौन सी कैपेबिलिटीज, जो एक इंडिविजुअल को इनेबल कर सके, जो उसमें हिम्मत ला सके ताकि वो कंट्रोल करे अपने एनवायरनमेंट को, और उस एनवायरनमेंट में क्या पॉसिबिलिटीज हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, वो जान सके, एंड ही विल फुलफिल दोज पॉसिबिलिटीज. एक और डेफिनेशन है यहाँ पे मैं जो बोलूंगी वो है गांधी की. गांधी ने बोला है एजुकेशन इज ऑल राउंड ड्राइंग आउट अ बेस्ट इन द चाइल्ड्स माइंड, बॉडी और स्पिरिट. तीनों से बच्चे की बॉडी से, बच्चे के दिमाग से और बच्चे के सोल से जो बेस्ट हो वो हमें बाहर निकालना है. दैट इज द एजुकेशन. ठीक है, इन डेफिनेशन से हमें क्या पता चलता है कि एजुकेशन क्या है, गेनिंग ऑफ नॉलेज. एजुकेशन है प्रिपरेशन फॉर लाइफ. एजुकेशन एक डायरेक्शन है, या हम एजुकेशन को एज अ मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर ले सकते हैं. ठीक है, एजुकेशन स्टार्ट होती है from the birth of the child and it goes throughout the life. ठीक है, it goes on and on without any break or barrier.
एजुकेशन हमें इग्नोरेंस से फ्रीडम है, जहालत से हमें फ्रीडम देती है कौन? जब हम एजुकेशन लेते हैं। ये एक शख्स को असिस्ट करता है ताकि वो कैपेबिलिटीज डेवलप कर सके, जैसे डीवी ने कहा, जो उसको अलाउ कर सके, जो उसको एनेबल कर सके, वो अपने एनवायरनमेंट को कंट्रोल करे या एडजस्ट करे अपने आप को उस एनवायरनमेंट में क्या अपॉर्चुनिटीज है वो रिकॉग्नाइज करे, एंड वो अचीव करने के लिए अप्रोप्रिएट वेज वो इख्तियार कर ले। एजुकेशन खाली लिमिटेड नहीं है टीचिंग ऑफ 3 hours, दैट इज रीडिंग, राइटिंग एंड मैथमेटिक्स, या ये खाली पासिंग ऑफ एग्जामिनेशंस और रिसीविंग द डिग्रीज एंड सर्टिफिकेट, खाली उसको हम एजुकेशन नहीं कहते हैं, ठीक है। नाउ दिस इज द मीनिंग ऑफ एजुकेशन। अब हम देखेंगे नेचर ऑफ एजुकेशन क्या है। नेचर ऑफ एजुकेशन, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, कि एजुकेशन इज अ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस, ठीक है। इट कैन नॉट बी केप्ट कन्फाइंड टू द फ्यू स्कूल ईयर्स। जब हम स्कूल जाते हैं तो वही एजुकेशन है, तभी हम एजुकेशन लेते हैं, दैट इज नॉट एजुकेशन। एजुकेशन इज लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। एजुकेशन का जो वो हम कहते हैं टाइम ड्यूरेशन क्या है एजुकेशन का, इट इज एज वाइड एज दैट ऑफ द लाइफ। जितनी हमारी लाइफ है उतनी हमारी टाइम ड्यूरेशन है हमारी एजुकेशन का, ठीक है। एजुकेशन हम कह लेते हैं इट रन्स पैरेलल टू द लाइफ। एक साइड से अगर हम लाइफ लेंगे और दूसरी स्ट्रेट लाइन में एजुकेशन इसके पैरेलल इसके साथ साथ चलती है, ठीक है। एंड सेकंड वी से दैट देयर आर मल्टीपल एजेंसीज ऑफ एजुकेशन, देयर इज नो सिंगल एजेंसी ऑफ एजुकेशन। कोई भी एक स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन नहीं है जिसको हम कहते हैं कि ये सोल एजेंसी ऑफ एजुकेशन है, ठीक है। जहां भी हम जाए वी फाइंड एजुकेशनल एनवायरनमेंट देयर, जहां भी हम जाए हमें वहां पे क्या एजुकेशनल एनवायरनमेंट मिलता है, ठीक है। हर एक इंस्टीट्यूशन है वो क्या है, वो है एजेंसी ऑफ एजुकेशन। हम कह सकते हैं अगर हम घर में होंगे दैट इज ऑल्सो द एजेंसी ऑफ एजुकेशन, अगर हम स्कूल में होंगे, किसी इंस्टीट्यूशन में होंगे, किसी वर्क प्लेस पे होंगे, हर एक है एजेंसी ऑफ एजुकेशन। हर एक जगह हम कुछ ना कुछ सीखते ही है। इन फैक्ट दिस होल वर्ल्ड इज द एजेंसी ऑफ एजुकेशन, ठीक है। एंड नेक्स्ट वी से दैट दिस एजुकेशन इज द ट्राइपोलर प्रोसेस। ट्राइपोलर प्रोसेस मीन्स कि इसमें 3 पोल्स हैं, एक जैसे स्टूडेंट्स आप लोग, ठीक है, आप लोग जो कि रिसीव करते हैं एजुकेशन को, एंड सेकंड जो कि पढ़ाता है एजुकेटर और टीचर, जैसे मैं आप लोगों को कुछ पढ़ाती हूँ एंड आई एम द सेकंड पोल ऑफ दिस प्रोसेस। और थर्ड पोल क्या है, मीडियम जो हमारा है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं सोशल एनवायरनमेंट, या इस वक्त हम कहेंगे कि ऑनलाइन एनवायरनमेंट। इट्स अ ट्राइपोलर प्रोसेस। ये वैक्यूम में नहीं होता है। आप और मैं, हम दो एक दूसरे के साथ बात जब करते हैं तो वो वैक्यूम में नहीं होती है, देयर इज सम काइंड ऑफ एनवायरनमेंट इन बिटवीन अस, ठीक है। एंड वी से दैट देयर आर 3 स्ट्रेटजीज ऑफ एजुकेशन। वो क्या है, हम कहते हैं जी कि देयर आर फॉर्मल एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। खाली एक हम बोलेंगे कि फॉर्मल इज एनफ, छोड़ो इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल को, नहीं जी, खाली एक इनमें से इनफ नहीं है, बल्कि हालांकि ये है एक दूसरे के अपोजिट, ये स्ट्रैटेजीज फॉर्मल, इनफॉर्मल, नॉन फॉर्मल तीनों अपोजिट है एक दूसरे के, बट स्टिल दे आर कंप्लीमेंट्री टू ईच अदर। मतलब कि अगर किसी चीज में फॉर्मल में कोई लैकिंग है, वो कौन फुलफिल करता है, नॉन फॉर्मल या इनफॉर्मल, या नॉन फॉर्मल में कुछ कोई चीज लैकिंग है, वो कौन फुलफिल करता है, इनफॉर्मल या फॉर्मल। ये एक दूसरे के कंप्लीमेंट्री है, ठीक है। एंड जो कि मैंने पहले ही बोला कि एजुकेशन एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है दैन द स्कूलिंग, जिसमें हम कहते हैं कि एजुकेशन इज लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। हम ये नहीं कन्फाइन करते हैं स्कूलिंग तक ही, जो कि स्कूलिंग पीरियड हो जब बच्चा किसी इंस्टीट्यूशन में एडमिट हो वही पीरियड एजुकेशन का है, नहीं जी। Education is a lifelong process. It starts when the child is born and continues up to that moment when the death occurs, ठीक है। एजुकेशन को हम इसके इंफॉर्मेशन के साथ कंफ्यूजन में नहीं लेंगे। एजुकेशन अलग है, इंफॉर्मेशन अलग है। इन एजुकेशन इज अ डायनेमिक कॉन्सेप्ट। तो ये था आप लोगों का आज का टॉपिक, जिसको हम कहेंगे मीनिंग एंड नेचर ऑफ एजुकेशन। आई होप कि आप लोगों को ये समझ आया होगा। अगर नहीं आया तो आप प्लीज कमेंट करके बोलिए कि आप लोगों को कहाँ पे क्या समझ नहीं आया है। थैंक यू वेरी मच।